हेलो गेमर्स, तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हम 2 लाख के पीसी बिल्ड के बारे में। और अगर आपको भी जानना है इस पीसी बिल्ड के पार्ट्स को तो वीडियो को तक जरूर देखिए। और अगर आपको भी है इंटरेस्ट पीसी और पीसी बिल्ड्स में तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मैं हूं बजट टेक गेमर, सो लेट्स गो। तो शुरू करते हैं हमारी वीडियो को और जानते हैं हमारे पहले कंपोनेंट के बारे में, जो कि हमारा है प्रोसेसर। वो हमारा है AMD का Ryzen 7 2700X, जो कि है Ryzen का 2nd जनरेशन Ryzen प्रोसेसर। इसकी स्पेक्स के बारे में बात करें तो ये 3.7 GHz की बेस क्लॉक पे आता है, 4.3 GHz की बूस्ट क्लॉक पे आता है। और इसकी कंप्लीट कैशे आती है लेवल 1 प्लस लेवल 2 20 MB की। और लेवल 1 में इसमें दी गई है 4 MB की कैशे और लेवल 2 में दी गई है 16 MB की कैशे। और इसकी TDP निकल के आती है 105 वोट की। और ये प्रोसेसर हमारे गेम को अल्ट्रा सेटिंग पे चलाने के लिए बहुत ही ज्यादा सफिशिएंट है। और हमारे जितने भी एडिटिंग और रेंडरिंग के काम है उनके लिए भी बहुत ज्यादा सफिशिएंट है, क्योंकि इसमें हमको 8 कोर 16 थ्रेड देखने को मिल जाती है। और हमको इसमें देखने को मिलती है स्टोरेज टेक्नोलॉजी की, जो कि AMD की तरफ से आती है। और ये हमारे जितने प्रोग्राम होते हैं उनको जल्दी रन करने में हमारी हेल्प करती है। और दूसरी है इसकी सेंसर टेक्नोलॉजी, जो कि हमारे टास्क की परफॉर्मेंस को इनहांस करती है। और प्रोसेसर की प्राइस निकल के आती है 29,500। अगर आप इसको ऑफलाइन बाय करते हैं तो ये आपको थोड़ा सस्ता मिल सकता है, और ऑनलाइन ये हमको 29,500 मिल जाता है। तो बात करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की, वो है हमारी रैम, जो कि G-Skill की 16 GB की रैम है, जिसमें 2 स्टिक आती है, जो कि इसको डुअल चैनल में रन कराएंगे मदरबोर्ड में लगा के। वो है DDR4 की 3600 MHz की रैम, और ये फुली 8GB रैम है, और इसका प्राइस आता है 20,000 रुपए। तो बढ़ते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की तरफ, वो है हमारा मदरबोर्ड। यह है Asus का ROG Strix 470। ये गेमिंग मदरबोर्ड है। इसमें हमको 2 PCI स्लॉट देखने को मिल जाते हैं, 4 रैम स्लॉट देखने को मिल जाते हैं, जो कि मैक्सिमम सपोर्ट करता है 3600 MHz तक की। और ये मैक्सिमम रैम सपोर्ट करता है 64 GB की। और इसमें हम Asus की Aura Sync टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जिससे कि सारे के सारे हमारे RGB कंपोनेंट सिंक हो जाते हैं। और जैसे कि सारे के सारे, यानी एक भी ऐसा कंपोनेंट नहीं रहेगा कि जो कि अलग RGB से हटके इफेक्ट दिखा रहा है, वो भी सेम जो हमारे मदरबोर्ड में कलर इफेक्ट हो रहे हैं वो भी सेम दिखाएगा, जिससे कि एक बढ़िया लुक देखने को मिलता है। और इसमें हमको डुअल M.2 स्लॉट देखने को मिल जाती है, जिसमें हम M.2 SSD को लगा सकते हैं। और इसमें हमको USB 3.1 जनरेशन 2 का भी सपोर्ट मिल जाता है। इसमें हमको 6 SATA पोर्ट मिल जाते हैं, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि हमको ज्यादा हार्ड डिस्क लगाने की जरूरत पड़ती रहती है कभी ना कभी। और ये मल्टी GPU कॉन्फ़िगरेशन सपोर्ट करता है, यानी कि 2 SLI और 3-way क्रॉसफायर। और इसमें हमको AM4 सर्किट देखने को मिल जाती है, जो कि हमारे AMD प्रोसेसर जिसमें हमने लिया R7 2700X, वो कि इसमें अच्छी तरह फिक्स हो जाएगा, इसलिए तो हमने मदरबोर्ड लिया है। और इसकी प्राइस निकल के आती है 19,300 यानी 19,300 रुपए। और बात करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की, वो है हमारा PSU में हमने लिया है Corsair का CX650M, जो कि 650 वोट का पावर सप्लाई है। और ये एक सेमी मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, और ये 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है, यानी कि इसकी एफिशिएंसी 80+ है। और ये हमको 6200 के प्राइस ब्रैकेट में मिल जाता है। अब बात करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की, जो कि कैबिनेट है। वो यूजर अपने हिसाब से देख के लेता है, लेकिन मैंने इसमें सेलेक्ट कराया वो है सर्किल का Furious X1, जो कि 8,250 रुपए का आता है। ये फुली RGB कैबिनेट है, एक बढ़िया ब्रांड की तरफ से आता है, और एक बढ़िया लुक देखने को मिलता है हमको इसमें। और हमारी SSD है, जो कि हमारा अगला कंपोनेंट है, वो है हमारी स्टोरेज डिवाइस, जो कि SSD है सॉलिड स्टेट ड्राइव। ये हमने सैमसंग के लिए 970 EVO 500 GB की। ये एक M.2 स्लॉट वाली SSD ड्राइव है, जिसमें हमको खतरनाक स्पीड देखने को मिल जाती है मैक्सिमम। और ये फ्लैगशिप SSD है सैमसंग की तरफ से, और इसका प्राइस निकल के आता है 13,600 रुपए। और बात करते हैं हार्ड डिस्क की, और इसमें हमने हार्ड डिस्क लिए Seagate की 2 TB के 12 कोर 7200 RPM, क्योंकि ये एक कंटेंट क्रिएशन भी CPU है, तो इसमें हमने हार्ड डिस्क का साइज थोड़ा ज्यादा लिया है। बाकी और भी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं अगर ज्यादा यूज में आए तो। और ये हमको पड़ती है 4900 रुपीज की, और इसकी RPM स्पीड है 7200, जो कि एक स्टैंडर्ड RPM स्पीड है एक डेस्कटॉप हार्ड डिस्क के लिए। तो बात करते हैं हमारे सबसे महंगे कंपोनेंट के बारे में, जो कि हमारा है GPU। यह है Zotac का AMP RTX 2080 Ti। इसमें CUDA कोर्स हमें देखने को मिल जाती है 4352, और इसकी बेस क्लॉक देखने को मिल जाती है 1350, और हम इसको 1600 MHz से भी ज्यादातर ओवरक्लॉक कर सकते हैं। और इसकी मेमोरी हमको देखने को मिल जाती है 11 GB की, जो कि हमारी GDDR6 में। और इसमें हमको मेमोरी पाथ देखने को मिल जाती है 352 बिट का, क्योंकि ये 352 बिट के हिसाब से इसकी मेमोरी डिवाइडेड है। और मेमोरी बैंडविड्थ के बारे में बात करें तो हमको 616 GB पर सेकंड, यानी 616 GB पर सेकंड की हमें इसमें मेमोरी बैंडविड्थ देखने को मिल जाती है। और इसमें हमको पोर्ट्स देखने को मिलते हैं Type-C, HDMI 2.0 और 3 डिस्प्ले पोर्ट देखने को हमको इसमें मिल जाते हैं। यही हमारा एक PC का बीस्ट है, जो कि इस PC को रन कराएगा। और ये वैसे RTX है, जो रे ट्रेसिंग सपोर्ट करता है। और ये Nvidia का 2000 सीरीज का सबसे फ्लैगशिप कार्ड है, और ये RTX सपोर्ट करता है, यानी कि जो भी DXR इनेबल्ड गेम है उनमें रे ट्रेसिंग का भली भांति यूज हो सकता है इसमें, और हमें जबरदस्त रिफ्लेक्शन देखने को मिलेंगे। लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में कुछ ही गेम्स जो कि है DXR सपोर्ट करते हैं, लेकिन जब फ्यूचर में जो गेम्स आएंगे वो ज्यादातर DXR सपोर्ट करेंगे, तो हम उनको इस PC पे रन करा के जबरदस्त रिफ्लेक्शन के साथ गेम खेल सकते हैं। और इस ग्राफिक कार्ड में हमको एक्टिव फैन कंट्रोल और एक बढ़िया फैन मैकेनिज्म देखने को मिल जाता है, जिसमें से हमारे 2 फैन तो एग्जॉस्ट के काम
करते हैं और एक इंटेक का काम करते हैं, जिसमें हमें इसमें 3 फैन लगे हुए हैं और ये एक बढ़िया मैकेनिज्म है एक एयर फ्लो बरकरार रखने के, जो भी बहुत बढ़िया हो और हमारा इससे स्ट्रेस भी ज्यादा नहीं पड़ेगा, यानी कि गर्म ज्यादा नहीं होगा हमारा ये ग्राफिक कार्ड। तो अगर आपको देखने इस पीसी के बेंचमार्क तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रखा है, वहां पे जाके आप इस पीसी के बेंचमार्क देख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को करें सब्सक्राइब। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।